तो अभी हम कर रहे हैं सिल्वर कलर। पहले ग्रिल को अच्छा से घसे, पहले ग्रिल को अच्छा से घस ले, घसने के बाद उसके बाद से मारे। ये देखिए ऐसे मार रहे हैं, दूरी ले जाओ वहाँ से आओ सीधा। तो बहुत एंगेजिंग लगता है, बहुत एंगेजिंग लगता है। इससे जब धूप पड़ता है सनलाइट तो बहुत ज़्यादा चमकता है। इस प्रकार से मारना है इस पर।